शहर के मुख्तलिफ मुकामात का दौरा किया गया। राव इम्तियाज़ अहमद की बारिशी पानी के निकास को यकीनी बनाने की हदायत की गई। आपको अपडेट करते चलें कि MD LWMC का शहर के मुख्तलिफ मुकामात का दौरा किया गया, जिसमें राव इम्तियाज़ अहमद ने बारिशी पानी के निकास को यकीनी बनाने की हदायत जारी की गई। राव इम्तियाज़ की जानिब से बारिशी पानी के निकास को यकीनी बनाने की हदायत जारी की गई हैं। MD LWMC ने शहर के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा किया, जिसमें राव इम्तियाज़ की जानिब से बारिशी पानी के निकास को यकीनी बनाने की हदायत भी जारी की गई है। शहर में मुख्तलिफ इलाकों में बारिश का सिलसिला जारी है, जिसकी वजह से MD LWMC का शहर के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा किया गया। राव इम्तियाज़ अहमद की बारिशी पानी के निकास को यकीनी बनाने की हिदायत भी जारी की गई हैं।